एक दिन एक कबूतर और एक तोता मिलकर एक आम का पौधा लगाते हैं। कबूतर कहता है, मैं एक दिन पानी दूंगा। तोता मुस्कुराता है, और मैं अगले दिन। इस तरह एक दिन कबूतर, एक दिन तोता बारी बारी से पौधे को पानी देते हैं। पौधा धीरे धीरे बड़ा होता है। फिर एक दिन वो पेड़ बन जाता है, हरा भरा, सुंदर आमों से लदा। कबूतर और तोता खुश होकर कहते हैं, अगर हम मिलकर मेहनत करें तो मीठा फल जरूर मिलता है।